गाइस आज बना रहे हैं हम ग्रिल चिकन। हमने 1 kg का चिकन ले लिए। पार्सले, रोजमेरी, पार्सले को चॉप कर लेंगे। उसके बाद में मिक्स कर देंगे। इसमें डालेंगे हरी मिर्च का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक, ऑलिव ऑयल, काली मिर्च क्रश करा हुआ और अच्छे तरह से इसको हम मिक्स कर देंगे। जब हम चिकन मसाले के अंदर चिकन को अच्छे से लगाएंगे, उसके बाद में हम इसको 3 घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। 3 घंटे के बाद फिर हम इसको ग्रिल में लगाएंगे 45 मिनट कुक करने के लिए। उसके बाद में ग्रिल चिकन देखिए कितना अच्छा बना हुआ है। थैंक यू सो मच।